सीखेगा। डियर स्टूडेंट्स, टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस विथ यू वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर, दैट इज द सोशलिज्म एंड रशियन रिवोल्यूशन। सो आई वॉन्ट टू डिस्कस विथ यू थ्रू द कंटेंट्स फर्स्ट, एंड ऑल्सो आई वॉन्ट टू फोकस टूअर्ड्स द कंटेंट्स बिकॉज इट इज मोर इम्पोर्टेंट फॉर यू। अकॉर्डिंग टू द बुक वाइज हियर इज कम्प्लीटली मेन्शन एवरीथिंग, सो देन वी विल गो टू द डिस्कशन। ओके, सो फर्स्ट वी हैव टू फोकस द एज ऑफ सोशल चेंज, लिबरल्स, रेडिकल्स, conservatives, industries and social change, socialism in Europe, Robert Owen, Louis Blanc, Karl Marx, Frederick Engels. Then support for socialism, that is SDP, means Social Democratic Party, Labour Party in Britain, Socialist Party in France. So next one is the Russian Revolution, economy and society. Socialism in Russia, that is the Russian Socialist Democratic Labour Party, division of Bolsheviks and Mensheviks, then the 1905 revolution, Bloody Sunday, St. Petersburg, through the leader was Father Gepan, and elected a consultative parliament or Duma. Father Gepan means his role here we have to discuss through the video. So then the First World War and the Russian Empire. Then last one is that the February Revolution in Petrograd, events, effects. Then October Revolution, its events and its effects. Then the Civil War, making a socialist society, Stalin and collective farming. Then last one is that global influence. So student, here is most important part is that February Revolution and October Revolution. Okay, and collective farming means here is you have to discuss about the kulaks, kolkhoz, everything. So last one is that global influence means इसका प्रभाव पूरा थ्रू आउट द वर्ल्ड में क्या पड़ा था, कौन सा इंपॉर्टेंट चीज यहाँ से लोगों को सीखने के लिए मिला थ्रू द रिवोल्यूशन, वी हैव टू डिस्कस इन ग्लोबल इन्फ्लुएंस। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट द इंट्रोडक्शन, दिस लेसन थ्रोस लाइट ऑन द कमिंग ऑफ सोशलिज्म इन यूरोप एंड द ड्रामेटिक इवेंट्स दैट फोर्स द रूलिंग मोनार्ख जार निकोला सेकेंड टू गिव अ पावर। One can see how the ideals of socialism brought about Russian Revolution. So यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि रशिया में सोशलिज्म मतलब यूरोपियन कॉन्टिनेंट में पूरा सोशलिज्म का इम्पोर्टेंस क्या था, कैसा समाज में समाजवाद को लाने के लिए लोग कोशिश किए थे through the revolution and through eradicate the monarchy system and also the give up the Tsar Nicholas II's power. And one can see how the ideals of socialism brought about Russian Revolution. जो सोशलिज्म यूरोपियन कॉन्टिनेंट में स्थापन करने के लिए लोग सोचते थे, that brought about the social means Russian Revolution. Russian Revolution के माध्यम से आया था। So now we will discuss about the age of social change. So here, see, first we have to discuss the social changes of this age. The French Revolution opened up the possibility of creating a dramatic change in the society. हम लोग को पता है, because already we have discussed about the French Revolution in the means the first chapter. One of the most important message it was given throughout the world, that was the liberty, fraternity, and equality. And that also we are adopting in our constitution, Indian constitution. So ये हमको बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज दिया था जो कि ड्रामेटिक चेंजेस लाया था पूरा सोसाइटी में फ्रेंच रिवॉल्यूशन। सो लाइक दिस वी विल डिस्कस अबाउट द रशियन रिवॉल्यूशन। सो पीपल वेयर कंजर्वेटिव्स, लिबरल्स और रेडिकल्स। तो यहाँ पे रशिया में समाज मतलब यूरोपियन कॉन्टिनेंट में कंजर्वेटिव, लिबरल्स एंड रेडिकल्स ऐसा करके सोसाइटी तीन भाग में डिवाइड हुआ था। देन यूरोपियन कॉन्टिनेंट दैट इज द रेडिकल्स, लिबरल्स एंड कंजर्वेटिव्स। Here is given three circle means the three lines. So now we'll discuss about them, who were the liberals, who were the radicals and who were the conservatives. So first one, liberals. See, liberals matlab kaun hai aur in log ka lakshya kya tha. See, liberals means jisko charampanthi bola jata hai, in log kya karte hai na, in logon ka destination dekho, liberals, radicals, conservatives tino ka destination ek hai, lekin रास्ता जो है द वे ऑफ स्टाइल इट वॉज कम्प्लीटली डिफरेंट। बिकॉज लिबरल्स वेर द टॉलरेटेड पीपल मीन्स इन लोगों का टॉलरेंस पावर बहुत था और ये लोग चरमपंथी थे और ये लोग हर चीज को चुपचाप रह करके
सब चीज को टॉलरेट करके ही काम करना चाहते थे. मीन्स वांटेड ए नेशन व्हिच टॉलरेटेड ऑल द रिलीजियंस फर्स्ट एंड दे वर अगेंस्ट द अनकंट्रोल्ड पावर ऑफ द डायनेस्टिक रूलर. देखो ये लोग भी मोनार्की सिस्टम को हटाना चाहते थे. दे वांटेड राइट्स फॉर इंडिविजुअल्स. ये लोग भी इंडिविजुअल्स का राइट्स जो है अधिकार जो है इन लोगों को देने के लिए चाहते थे लेकिन थ्रू द डेडिकेशन एंड टॉलरेट पावर. नेक्स्ट दे आर्ग्यूड फॉर द इलेक्टेड पार्लियामेंटरी गवर्नमेंट सब्जेक्ट टू लॉस इंटरप्रेटेड बाय ए वेल ट्रेन्ड जुडिशियरी दैट वाज इंडिपेंडेंट ऑफ रूलर्स एंड ऑफिशियल्स. यहाँ पे पार्लियामेंटरी गवर्नमेंट बनाना भी ठीक है समाज में मतलब देश में. दैट वाज आल्सो आर्ग्यूड बाय द लिबरल्स एंड जुडिशियरी सिस्टम को भी मतलब वेल ट्रेन्ड जुडिशियरी भी लोग स्थापन करने के लिए चाहते थे. एंड दैट वाज द इंडिपेंडेंट ऑफ रूलर्स एंड ऑफिशियल्स. और रूलर और ऑफिशियल्स का इंडिपेंडेंस भी जरूरी है. दैट वाज आल्सो फोकस्ड बाय देम एंड दे वर नॉट डेमोक्रेट्स. लेकिन इन लोग का सोच में ये लोग डेमोक्रेट्स नहीं थे बिकॉज दे डिड नॉट बिलीव इन द यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज. ओके बिकॉज व्हाट इज द मीनिंग ऑफ यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज means those people who have more than 18 years old people they can cast their vote. तो ये system के ऊपर में लोगों का विश्वास नहीं था. Then next one is radicals. इन लोग का सोच क्या था? Radicals were the hard nature people. Means इन लोग का सोच completely अलग था. Weapon का answer weapon में ही देना चाहते थे. और चरमपंथी बोला जाता है. लिबरल्स को नरमपंथी और इन लोगों को चरमपंथी बोलाता है. सो ये लोग भी नेशन बनाना चाहते थे. वांटेड ए नेशन इन व्हिच गवर्नमेंट वाज बेस्ड ऑन द मेजॉरिटी ऑफ ए कंट्रीज पॉपुलेशन. कंट्री का पॉपुलेशन मेजॉरिटी पॉपुलेशन ऑफ कंट्री इसके ऊपर में गवर्नमेंट बनना चाहिए. इसके ऊपर में इन लोगों का विश्वास था. एंड ये लोग पावर का जो दे डिसलाइक कंसंट्रेशन ऑफ प्रॉपर्टी इन हैंड्स ऑफ ए फ्यू एंड नॉट द एग्जिस्टेंस ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी. ये लोग प्राइवेट प्रॉपर्टी को मतलब एक ही जगह में कैपिटलिस्ट बनाना इसके ऊपर में विश्वास नहीं करते थे. और कुछ लोगों के हाथ में प्रॉपर्टी जाकर के कंसंट्रेट होकर रहेगा दैट थिंग्स आल्सो दे डिसलाइक्ड. सो दे वर द रेडिकल्स. तो लास्ट वन इज कंजर्वेटिव्स. ये लोग कैसा टाइप का थे? ओके आई वांट टू पॉइंट आउट हियर. सो लिबरल्स एंड रेडिकल्स इन आवर इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट ड्यूरिंग दैट टाइम वी हैव सीन ओनली द टू कैटेगरीज ऑफ द पीपल फ्रीडम फाइटर्स ओनली द लिबरल्स एंड रेडिकल्स. बट हियर इज अनदर ग्रुप थर्ड वन इज कंजर्वेटिव्स. सो दे रेसिस्टेड चेंज. ये लोग क्या करते थे ना मतलब सिचुएशन को देख करके अपना ओपिनियन को चेंज करते थे. After the revolution, they started accepting change provided it was slow and hard links and respected the past. ये लोग जरूरी होगा तो tolerate करेंगे, जरूरी नहीं होगा तो hard nature का बनेंगे. मतलब ये लोग दोनों type का थे. Situation को देख करके काम करते थे और slow process के माध्यम से अपना लक्ष्य को पूर्ण करने के लिए चेष्टा करते थे. So students, these were the three category of the people of society of France, Russia. So you have to find out the other points and also you have to write down in your copy because it is too difficult chapter and lengthy chapter. So that much only I have discussed with you today means in this video, and next video I will discuss another points. Okay, so you have to write in your copy all the points and you have find out the different points from the book and also mention. Okay, so till then, bye.